हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज मेरे पास है हीरो ग्लैमर। इस बाइक का जो प्रॉब्लम लेके मेरे पास आया है, देखिए ये जो आधा मैनुअल मीटर आधा डिजिटल मीटर, ये जो मैनुअल मीटर स्पीड शो होता है इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। 30 के ऊपर स्पीड आने से इसके मीटर के अंदर काई काई करके साउंड हो रहा है। तो ये कैसे सॉल्व होगा, आज इस वीडियो के ज़रिए से वही देखने जा रहा हूँ। जो दोस्त काम सीख रहे हैं और जिसके पास बाइक है मैनुअल मीटर वाला, वो दोस्त पूरा वीडियो देखिए। आपका स्पीड मीटर में इसी तरह साउंड आ रहा है तो आपको कैसे सॉल्व करना है, तो मैं अभी देखा नहीं पा रहा हूँ। ये चलाने के टाइम साउंड आ रहा है। तो फर्स्ट मेरे को ये जो वाइजर को ओपन करना है, उसके बाद ये मीटर को भी बाहर करना है। तो अभी ये वाइजर ओपन करके मीटर को बाहर कर लेता हूँ। उसके बाद एक थोड़ा काम करना है और ये सॉल्व ज़रूर होगा। ये दोस्त, ये सामने वाला जो वाइजर वो खोलने का काम हो गया। अभी स्पीडोमीटर को मेरे को बाहर करना है। देखिए, बाहर करने के लिए तीनों 10 नंबर लगे रहते हैं, 1 2 3। ये तीनों को मेरे को खोलना है और खोलने के बाद ये बाहर करना है। अभी ये भी बाहर कर लेता हूँ। देखिए दोस्त, ये जो स्पीडोमीटर ये बाहर करने का काम हो गया, आपको दिखाई दे रहे। और ये स्पीडोमीटर में जो मैनुअल रहता है, ये वाला मैनुअल, और इसमें साउंड आ रहा है। देखिए, जो स्पीडोमीटर केबल इधर सेट होता है और इसका अंदर भी एक बुश आपको दिखाई दे रहा है, वो वाला घूमता है। आपको वो घुमा के भी मैं दिखाना चाहता हूँ थोड़ा। और मिस्त्री दोस्त को पता है, देखिए ये अंदर वाला घूम रहा है, देखिए। और इसी वजह से साउंड होता है। ये घूमने की वजह से नहीं, घूमने के टाइम अंदर बहुत सारा कचरा रहता है, उसी वजह से साउंड आता है। और इसलिए आपको क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, मैंने ये जो क्लीनर, ये चेन क्लीनर मैं अभी इसमें देना चाहता हूँ। मेरे पास अभी WD-40 नहीं है, इसी वजह से मैं चेन क्लीनर देके ये सफाई करता हूँ। उसके बाद थोड़ा पेट्रोल देके भी इसका अंदर जो कचरा रहेगा वो बाहर की तरफ इस तरह थोड़ा वुड के जरिए वुड में ठोकना है और जो कचरा बाहर आएगा और उस टाइम जो साउंड का प्रॉब्लम था वो सॉल्व होगा। अभी क्लीन कर लेता हूँ। देखिए, इस तरह थोड़ा 2-3 मिनट के लिए करना है। और एक बार जो स्प्रे, वो स्प्रे एक बार देने से काम नहीं होगा दोस्तों। अभी मैं देखिए, आपको दिखाई दे रहा है एक क्या आ रहा है, ये मीटर के अंदर से क्या आ रहा है। आपको फिर से एक बार इसी तरह से घुमाना है। देखिए, इस तरह से, और थोड़ा और भी देना है। देखिए, ये लोड हो गया। अभी इस तरह घुमा, इस तरह। उसके बाद जो शॉकर में जो ऑयल डालना पड़ता है, वो ऑयल थोड़ा इसमें दीजिए। और देखिए, मैं अभी इस तरह थोड़ी देर इस तरह मैं करना चाहता हूँ। आराम से वुड में ठोकना है, अंदर जो कचरा वो बाहर की तरफ आएगा। देखिए, उसके बाद और भी देना है। और देखिए, इस तरह घुमाइए। वीडियो लंबा हो रहा है, मैं इस तरह कर लेता हूँ। उसके बाद टेस्ट ड्राइव करके आपको बताना भी चाहता हूँ ये सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये स्पीड मीटर फिर से सेट करने का काम अभी होने वाला है। अभी कस्टमर को इसी हालत में मेरे को ड्राइव करने देना है और कस्टमर आके क्या बोल रहे हैं वो मेरे को देखना है। दोस्त, ये गाड़ी बाहर किया हूँ, अभी टेस्ट ड्राइव करना है। तो चलिए मेरे साथ आप भी चलिए। ये 30 के ऊपर आने से जो साउंड आ रहा था वो सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो भी आप भी देख लीजिए। पहले जो साउंड आ रहा था वो अभी सॉल्व हो चुका है। दोस्तों, मैंने टेस्ट ड्राइव करके भी आपको भी दिखाना की कोशिश किया हूँ और इस मीटर में जो साउंड था वो सॉल्व हो चुका है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो के जरिए से थोड़ा बहुत जितना जानकारी बताने की कोशिश की वो ज़रूरी अच्छा लगा होगा। और जितने बस, ओके बाय।